नमस्कार दोस्तों, आज के हमारे इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। ये वन प्लस का है, मार्केट लोकल वाला ये है वन प्लस का। तो इसका ये है कि ये दोनों काम नहीं कर रहे हैं, ये दोनों इसका ख़राब हो चुका है। तो इसको बनाना है, तो हम क्या करेंगे, इसको निकाल के ये वाला सेट करेंगे, ये ब्लैक वाला। इसको वायर ही चेंज करेंगे। आवाज़ नहीं आ रहा है, बाकी सब ठीक है। यहाँ से ख़राब हो चुका है ये, देखिए यहाँ से चालू हो जा रहा है और यहीं से ये बंद भी हो गया। तो चलिए इसको क्या करते हैं, समय ना बर्बाद करते हुए इसको खोलते हैं, इसको बनाते हैं, आपको दिखाते हैं। हमारा ये आयरन भी गर्म हो चुका है। तो चलिए इसको खोलते हैं, अभी इसको खोल के आपको दिखाते हैं। एक एक पहले चेंज करके आपको दिखाएंगे। इसको खोल के आपको दिखा रहे हैं, खोल लेते हैं पहले। देखिए ये खुल चुका है। इसका ये जो वायर है, सोल्डिंग हटा के इधर से इसको सोल्ड करना पड़ेगा। तो इसको हम निकाल देते हैं। इसको यहाँ से हटा देते हैं, इसको ये जैसे हट गया है। अब इसको लगा देते हैं। जी ये वाला यहाँ पे लगेगा, अभी ये सोल्ड हो जाएगा इसमें। जो भाई चैनल पे नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, ताकि जब भी वीडियो नया डालें तो आपको मिलते रहे। इसका एक वायर तो कनेक्शन हो गया, इसका दूसरा वायर भी लगा जोड़ देते हैं। ये भी हो गया। तो हमारा एक तो कनेक्शन हो चुका है, देखिए एक तो हमारा कनेक्शन हो चुका है। अभी इसको पैक कर देते हैं। इसको यहाँ पे ऐसे रख के, इसके बराबर में हमने पहले ही काट लिया था। इसको काट के रेडी कर दिए थे, क्योंकि हमको सिर्फ जोड़ना ही रहेगा। सब कुछ रेडी कर दिए थे ताकि समय ना बर्बाद हो और जल्दी से हो सके। इसको आराम से बैठाने के लिए ये बैटरी के ही अंदर इसको डाल देते हैं। ये बैटरी के इसमें रहेगा ना, तो निकलेगा भी नहीं, प्रॉब्लम भी नहीं होगा। देखिए ये हमारा बढ़िया से पैक हो चुका है। तो अब चलते हैं दूसरे को निकाल लें, दूसरे वाले को। इसको भी निकाल के काट के हटा देते हैं। ये निकल गया, इसका भी ये काट के हटा दिए। इसका भी जॉइंट करके इसका कौन सा लगता है, ये प्लस ये माइनस, इसका भी प्लस माइनस सोल्डिंग कर देते हैं पहले बढ़िया से।
ये देखिए, इसका ये हो गया कि प्लस माइनस इसका हो गया सोल्ड इसका एक में। तब इसको देखते हैं चालू करके, चालू करके देखते हैं एक बार हो रहा है कि नहीं। तो ये तो हमारा रेडी है, इसमें आवाज़ आ रहा है, सब कुछ इसका अच्छा है, काम हो गया। तो अगर आपका लोकल है चाहे ओरिजिनल है, जो भी जैसा भी है, अगर ख़राब अगर होता है तो क्या कहते हैं, इसको फेंकने से अच्छा है आपके लोकल एरिया में जो लोकल जो शॉप है उनको दिखा के ऐसे आप इसको बनवा सकते हैं। बनेगा, नहीं बने तो अगर वापस करने वाला है तो गारंटी में है तो वापस कर लीजिए, नहीं तो इसको आप ऐसे करके बनवा सकते हैं। जो भी चार्ज होगा वहाँ पे, जो भी चार्ज लगता हो लगा के बना के सब चला सकते हैं। जैसे ये हमारा तो रेडी हो गया। अब इसको पैक कर देते हैं। कोई काम नहीं था, ज़्यादा धाम नहीं है इसमें, बस यही सब था इसमें। और ये हमारा नेकबैंड हमारा ये रेडी हो गया। नेकबैंड हमारा रेडी हो चुका है। अभी ये काम करेगा, आराम काम कर रहा है, ये देख लीजिए। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी कर लें, ताकि हमारे हर वीडियो आपको मिलती रहे। तो इस साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी आपसे मिलेंगे। धन्यवाद पूरा देखने के लिए।